छोटू दुकानदार, ये सामान निकालियो भाई। 2 किलो आटा, 10 वाला सर्फ का पैकेट, 5 किलो चीनी, 5 किलो चावल, 10 साबुन के पैकेट और 15 हगीज के पैकेट 10 वाले। ये लो भाई, तुम्हारा सामान मैंने पहले ही पैक कर दिया था, मेरे पास स्क्रिप्ट आ गई थी। 860 रुपए हो गए, पैसे दे दो। पैसे खाते में लिख ले भाई। ओ भैया, तू मुझे पैसे करवा दे। लोग सामान ले जाते हैं और पैसे देते नहीं है, पैसे दो तुम। अबे छोटू दुकानदार, आज तक खाने खराबों के ही खाते चलाए होंगे तूने। एक बार मेरे जैसे मर्द का तो खाता चला, लोगों से खुद कहता फिरेगा तू। भाई 1 हफ्ते पहले सामान लेके गया, देखो इतना सारा 860 रुपए का। आज पैसे लेने गया हूँ, पता चला कमरा भी खाली करके चला गया यहाँ से। एक दफे तुम उसके गांव जाके देख लो, लंदन सुनने में आया वहीं का रहने वाला है वो। चलो अम्मी, जरा दुकान का ध्यान रखियो, मैं लंदन से होके आ रहा हूँ। भाई तुम भी ध्यान रखना दुकान का।